आपके पीसी में जितनी मर्जी रैम हो, लेकिन आप उसकी आधी रैम ही यूज कर पा रहे हो। आपके पीसी की आधी रैम वेस्ट जा रही है। जी हाँ, आपने सही सुना। आपको मैं अपने पीसी की रैम दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं मेरे पीसी में 3.5 GB रैम जो है वो वेस्ट जा रही है। इस रैम को फिक्स करने के लिए आपको सिंपली एक एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट होगी जिसका नाम है रैम मैप। आपको रैम मैप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ऊपर एम्प्टी पर क्लिक करना है। एम्प्टी पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे दिख जाएगा एम्प्टी स्टैंड बाय लिस्ट। ये इस पर आपको ये प्रोसेस 3 से 4 टाइम्स कर देना है। इसके बाद आपके पीसी की वेस्ट टाइम क्लीन हो जाएगी और इससे आपके गेमिंग एफपीएस भी बढ़ेंगे और आप जो हैवी टास्क करते हैं वो आसानी से हो जाएंगे। इसके लिए आपको एक्सटर्नल रैम की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी।